नगर न्यूज ट्वेंटी फोर प्रतिबिंब जनमानसांचे राहुरी येथील गुहा दर्ग्यामध्ये अनधिकृतरित्या मूर्ती बसवणाऱ्यांवर तातडीने गुन्हा दाखल करा भारतीय संविधान प्रेमी समाजाची जिल्हाधिकाऱ्यांकडे धाव अठ्ठावीस डिसेंबर रोजी राहुरी येथील गुहा गावामध्ये काही समाजकंटकांनी प्रशासकीय यंत्रणेला हाताशी धरून हजरत रमजान बाबा यांच्या दर्ग्यामध्ये अनधिकृतपणे मूर्ती बसवण्यात आली आहे सदर घटनेमुळे जिल्ह्यामध्ये तणावजन्य परिस्थिती निर्माण होऊ शकते तरी प्रशासनाने या प्रकरणामध्ये लक्ष घालून दर्ग्यामध्ये बसवण्यात आलेल्या मूर्ती संदर्भात संबंधित व्यक्तींवर तातडीने गुन्हे दाखल करण्याची मागणी अहमदनगर जिल्ह्यातील भारतीय संविधान प्रेमिक समाजाच्या वतीने निवेदनाद्वारे शुक्रवारी जिल्हाधिकारी यांना करण्यात आली प्रतिनिधी सय्यद नगर न्यूज ट्वेंटी फोर अहमदनगर आज तो अहमदनगर कि मे कितने ऊपर हमले होंगल घराय गे दरगाह के ऊपर हमले आती है कि ना पुलिस साथ देती है ना कलेक्टर साथ देता है जातिवादी आतंकी संगठन पर अत्याचार होता है हम सब जमा होते हैं जमा होने के बाद कलेक्टर साहब को एसपी साहब को निवेदन देते उनसे बताते हैं कि क्या-क्या हुआ लेकिन हमेशा की तरह वो एक ही काम करते हैं क्या कुछ नहीं इसके सिवा उनको कुछ काम आता ही नहीं है अहमदनगर के अंदर कोटला रामवाड़ी शिवगांव पाथाड़ी राहुरी कोपरगांव संगमने, अकोले हर जगह देखो जातिवादी आतंकी संघटना सक्रिय हो गई है और कहा ना कहा जिस तरह से पुलिस प्रशासन और कलेक्टर काम कर रहे हैं इससे यह साबित होता है कि डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये लोग मदद कर रहे हैं 28 तारीख को गुहा के अंदर एक रथ निकलता है उस रथ के पीछे एक मूर्ति रखी जाती है और वो मूर्ति को हजरत रमजान बाबा की दरगाह में रखा जाता है और वहां बताया जाता है कि प्रकट हो गए गुवा के कुछ साथी और अहमदनगर के कुछ साथी हमारे माननीय कलेक्टर साहब के पास आते हमेशा की तरह उनको दाढ़ी टोपी वालों से नफरत है देखने से ही समझ में आता है एक ही अल्फाज में जवाब दिए मैं बकून के तो क्या कराएगा आज पंद्रह दिन हो गए राहुरी के अंदर आंदोलन चालू है ना कलेक्टर बात कर रहा है ना एसपी बात कर रहा है ना तहसीलदार बात कर रहा है ना पीआई बात कर रहा है ये क्यों बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि इनको किसी ना किसी का प्रेशर है हम आ रहे हैं निवेदन दे रहे हैं चले जा रहे हैं हम आ रहे हैं निवेदन दे रहे हैं चले जा रहे हैं हम आ रहे हैं निवेदन दे रहे हैं चले जा रहे हैं इनको ये ऐसा लग रहा है कि मुस्लिम समाज हर कोई प्रॉब्लम आने के बाद में हर कोई आतंकवादी संगठन अगर कभी हमला कर रही है तो आकर निवेदन देता है चले जाता है लेकिन अब संविधान के दायरे में बात कर रहा हूँ मैं अब हमें इसके आगे संविधान के दायरे में कदम उठाना पड़ेगा के दायरे में हम अभी तक है और ये सोच रहे हैं कि हम कुछ नहीं कर सकते अल्हम्दुलिल्लाह, आज इतने जमा हो गए अगर ये अब हम उनको एक आखिरी वक्त में एक आखिरी चांस दे रहे गोवा का अगर कभी मंदिर अगर कभी दरगाह में से मूर्ति हटाने का अगर ऑर्डर कलेक्टर नहीं देता है अगर गुवाहा दरगाह में से कलेक्टर अगर मूर्ति हटाने की ऑर्डर नहीं देता है या वो वहां से मूर्ति नहीं हटाते तो पूरे जिले में नहीं पूरे महाराष्ट्र में इंशाला हम चक्का जाम करेंगे नवीन बारमिया ताजा घड़ामोड़ आज अपना चैनल सब्सक्राइब करा